सीजन में ट्रैक्टर वाले। ये हो गया रामलाल काका का आधा घंटा। हाँ भाव बस पहुंचा रहा हूँ तुम्हारे खेत में लॉटरी फंसा के बस। आओ ठीक है तो। अरे भाऊ इस बार के सीजन में तुम तो अंधा पैसा कमा रहे हो, तुम्हारी टिकट एकदम दबा के चल रही है। अबे घंटे का पैसे कमा रहा हूँ साला, जब से ट्रैक्टर लिया हूँ, जब से पूरा भंड भिखारी बन गया हूँ साला। ना खाने को चैन ना हगने को चैन साला। एक तो डीजल इतना महंगा है कि पूछे मत। एक तो मुंह धो के नहीं आया हूँ साला सुबह सुबह साला। एक तो वो लॉटरी टूट गई साला, कल लॉटरी बना के आया हूँ। कहाँ अंधा पैसा कमा रहा हूँ मैं ना साले, सीजन चल रहा है बोलते हो। ये भाव डीजल खत्म हो गया, डीजल लाओ अब। अरे बाप रे माता लो साला, वो एक बला आ गई उधर, मेरा डीजल खत्म हो गया। जाओ पहले डीजल लाओ, लो पकड़ो 1000 रुपए। देखो पता है क्यों, देख कभी कभी ना भाव को दया जाती है मेरे को। अबे काय का घंटे का दया, तो भाव जैसा दिखता वैसा है नहीं, पूरा कंजूस है भाऊ। अबे भाव के पास पैसा बहुत है लेकिन दिखाता नहीं भाऊ। उन्हें 1000 रुपए का डीजल लाने बोले ना, अपन लाएंगे 800 का ही। ये ले, ये तू 100 रख और मेरे पास है 100। 1000 का डीजल बता देंगे उससे।